हाय गाइस, आप देखेंगे हम खुला ट्रैक्टर छोड़ के। अब देखेंगे हम ट्रैक्टर पर से उतार के कैसे ट्रैक्टर चलाने का। अब हमारा ट्रैक्टर का काम हो गया है। अब ट्रैक्टर में बैठकर फिराना है। ये देखो भाई, बिना ड्राइवर से ट्रैक्टर चलाना। हमारा ट्रैक्टर अब नहीं घूमेगा, हम चढ़ के घूमना पड़ेगा। ये देखिए, ऐसा घूमना लाइक सब्सक्राइब। अब फिर से लगाएंगे ट्रैक्टर। देखिए ऐसा करने का। कोई वीडियो भगा के मत देखो, पता नहीं चलेगा। अब फिर से उतरेंगे, फिर से उतर के ट्रैक्टर मारने का। देखो देखिए, अब फिर से उतर गया है बंदा। वो बंदा फंस गया है नीचे। देखिए आ गया बाहर, उसे चोट लगा है। देखो अब फिर से जाके ट्रैक्टर पकड़ लेगा ट्रैक्टर।